हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर आपकी बोन्स में से, आपके जॉइंट में से कट कट की आवाज़ आती है तो आप डेली अपनी डाइट में ये खाना स्टार्ट कर दें तो आपकी इस प्रॉब्लम को आपकी बॉडी से दूर किया जा सकता है। दोस्तों, ऐसा देखा जाता है कि बोन्स में से, जॉइंट में से कट कट की आवाज़ आती है। जब भी चलते हैं, उठते बैठते हैं तो तकलीफ़ भी होती है। ऐसी आवाज़ आने से बहुत से लोगों को ऐसा लगता है कि इस प्रकार की आवाज़ आने का मतलब है कि उनकी हड्डियां कमज़ोर हो गई हैं, वीक हो गई हैं। तो आइए हम आपको आज यही बताने वाले हैं कि आखिर सच क्या है, ये होता क्यों है, जॉइंट में से आवाज़ क्यों आती है। हमारे जॉइंट में एक लुब्रिकेंट नाम का द्रव होता है और उसमें हवा भर जाती है। हवा भर जाने के साथ उसमें बबल्स बन जाते हैं। जब वो बबल्स ब्रस्ट होते हैं तो ये हमें आवाज़ सुनाई देती है। इसलिए आपको अपनी डाइट में कुछ ऐसी चीज़ें शामिल करनी चाहिए कि आपके जॉइंट में से कट कट की आवाज़ आनी बंद हो जाए। दोस्तों, अगर आवाज़ ऐसे ही आती रहेगी तो लाइफ में आगे चल के ये प्रॉब्लम बढ़ती रहेगी और आपको एथराइड्स की प्रॉब्लम हो सकती है। आइए जानते हैं वो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे मेथी दाने की। जिन लोगों के जॉइंट से, घुटनों से आवाज़ आने की प्रॉब्लम है तो उनको मेथी दाने का डेली सेवन करना चाहिए। इसके लिए आपको रात को 1 चम्मच मेथी दाना 1 गिलास पानी में भिगो के रख देना है और सुबह जब ये फूल जाएगा तो आप उस मेथी दाने को चबा चबा के खाएं और उस पानी का सेवन कर लें। दोस्तों, अगर आप चाहें तो उस पानी को थोड़ा सा गर्म भी कर सकते हो। सेकंड चीज़ है दोस्तों मिल्क। आपको डेली दूध का सेवन करना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको बताया, हमारे जॉइंट में लुब्रिकेंट होता है, उसकी कमी से आवाज़ आती है। लेकिन अगर आप डेली अपनी डाइट में मिल्क शामिल करते हैं तो वो कमी नहीं होगी और कैल्शियम की कमी भी पूरी होगी। दोस्तों, थर्ड जो चीज़ है वो है गुड़ और चने का सेवन। भुने हुए चने और गुड़ खाने से हमारे जॉइंट में से आवाज़ आनी बंद हो जाती है और इसके अलावा हमारी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन और विटामिन की कमी भी पूरी होती है। दोस्तों, ये तीनों चीज़ें अगर आप अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो आवाज़ आनी भी बंद हो जाएगी और कैल्शियम की कमी, प्रोटीन की कमी भी पूरी होगी। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।